साथियों नमस्कार। आज हम बात करने वाले हैं आइसर के ऐसे मॉडल के बारे में जिसको लोग सोशल मीडिया में या फिर यूट्यूब में बहुत सर्च कर रहे हैं। वो है 485 485 पहले ही बहुत लोकप्रिय मॉडल था। 450 45 HP सेगमेंट का बादशाह है क्योंकि आप उसमें सारे काम कर सकते हैं। फुल एफिशिएंट इंजन है। तो वो इंजन आता था एयर कूल्ड ऑप्शन। अब आपको जो 450 मिलेगा ये है वाटर कूल्ड ऑप्शन। तो 485 पहले था 45 हॉर्स पावर का 145 सीसी का इंजन था 45 HP में। अब आपको जो ये वाटर कूल्ड वाला 485 मिलता है तो ये एक्वेटिक टेक्नोलॉजी 80 का मतलब है 485 ये आपको मिलेगा 3300 सीसी का पावरफुल इंजन जो कि आपको ऐसा परफॉर्मेंस देगा कि आपकी कल्पना से वो चीज परे हो। मैंने जितने ट्रैक्टर ये अभी तक डिलीवर किए हर किसी का फीडबैक यही है कि ये जब ट्रैक्टर चलता है तो सब इसे देखते हैं और इसकी तारीफ करते हैं। और जिसकी अलग फैन बेस अभी बन चुका है और मेरा ये मानना है कि आने वाले वक्त में 485 अलग पहल का हो जाने वाला है पूरी इंडस्ट्री में। इसका एक और बड़ा बड़ा कारण वो है इसका 47 HP रेंज का जो इंजन। ये ट्रैक्टर 47 HP का आता है और 47 HP में आपको जो 3500 सीसी का पावरफुल आइसर इंजन है ये इसको बहुत पावरफुल फ्यूल एफिशिएंट और परफॉर्मेंस सेंट्रिक बनाता है। अब मैं इसके फीचर्स पे कुछ बात करूंगा, इसके लुक्स पे बात करूंगा। तो लुक्स के जहां तक अपन देखेंगे वही आइसर का विंटेज 5 स्टार डिजाइन है। आप वहां देख सकते हैं 5 स्टार। आइसर 5 स्टार इसलिए यूज करता है क्योंकि आइसर के ही इंजन आपको फ्यूल एफिशिएंट मिलेंगे, 5 स्टार रेटेड मिलेंगे। और उस 5 स्टार रेटिंग 485 का है। यहाँ पर आप देख सकते हैं 80 मतलब एक्वेटिक टेक्नोलॉजी पावर स्टीयरिंग का। यहाँ पर आपको एक निशान, एक नाम पावर स्टीयरिंग का स्टिकर आपको मिलेगा कि ये पावर स्टीयरिंग ऑप्शन पे ही आता है। टॉप मॉडल ही आपको इसमें मिलेगा। जैसे 485 में आप चाहिए तो मैकेनिकल स्टीयरिंग भी ले सकते हैं, सेंटर शिफ्ट भी ले सकते हैं, आपके पास ऑप्शनल होता है ये। पर आपको 485 में सारी गाड़ी पावर स्टीयरिंग ही मिलेंगी। आपको सिंगल पिच डुअल पिच का ऑप्शन मिलता है और बड़े टायर छोटे टायर का भी ऑप्शन मिलता है 485 में। अभी ये ट्रैक्टर 4 व्हील में नहीं उपलब्ध है। अभी 80 आपको 2 व्हील में ही मिलता है। बहुत जल्दी शायद 4 व्हील में भी मिलेगा और जल्दी आपको ये प्राइमा में भी मिलेगा क्योंकि अभी ये सिर्फ रेगुलर सीरीज में, जल्दी प्राइमा में भी हमको देखने को मिलेगा। और इसके लुक्स पे हम बात कर रहे थे, आपको सही शेप क्लियर मिलता है जिससे आप चढ़ सकते हैं और चलाने के लिए आपको इजी कन्वीनियंट रहे। आपको इस स्टीयरिंग में एक नॉब मिला जिससे आप वन हैंडेड इसको बड़े आराम से चला सकते हैं। और आपको इसमें वही प्रॉमिसिंग पावर स्टीयरिंग मिलता है जो 485 में जो आइसर के सभी पावर स्टीयरिंग मॉडल्स पे आता है, डुअल एक्टिंग वाला। और इसके साथ अपन सामने की तरफ अगर आए तो आप सामने से भी आइसर के सभी टायरों को देखकर पहचान सकते हैं कि ये 5 स्टार मॉडल है। जैसे ये देखिए, ये 5 लाइन आपको बताती है कि ये 5 स्टार ट्रैक्टर है। और यहाँ तक इसकी फ्रंट प्रोफाइल की बात हुई, फ्रंट प्रोफाइल में आपको कंपनी फिटेड बम्पर मिलता है जो इसको ट्रॉली के काम में भी बहुत सक्षम बनाता है, बहुत शक्तिशाली बनाता है। उसके बाद इसका जो फ्रंट एक्सल है आप देख सकते हैं वो कितना स्ट्रॉन्ग है, काफी मजबूत है। ये परफॉर्मेंस में आपको प्लस करेगा। उसके बाद अपन आए इस तरफ, यहाँ पर आपको एक और सेक्शन फिटर मिल रहा है जो हाइड्रोलिक की लाइफ बहुत एनहांस करता है। फिर 80 की बैचिंग 5 स्टार चार्जिंग हो जाती है। ऑटोमेटिक डिलीट में आता है। आप इसको सिंगल जबरदस्त दोनों ऑप्शन पे ले सकते हैं। और इसमें आपको जो सैलेंसर है वो एचडी वाला मिलता है, बड़ा वाला मिलता है, जिससे इसकी नॉइस को, जो इसकी आवाज को और रिफाइन करता है और कम करता है। और आपको इसमें चार्जिंग बॉक्स भी मिलेगा जो आपको सभी गाड़ियों में मिलता है लगभग, आपको इसमें भी मिलेगा। गाड़ी बहुत अच्छी है, बहुत प्रॉमिसिंग है, बहुत डिलीवरिंग, आपको एक अच्छा परफॉर्मेंस पैकेज डिलीवर करेगी। एक तो आप इसके जो 485 फैमिली से आती है, ये इसको बहुत स्पेशल बनाता है। 485 एक ऐसा ट्रैक्टर है पोजिशन में जो आपको सबसे ज्यादा दिखने वाला है रोड में। क्योंकि जो 485 को इसलिए भी नहीं लेते थे, हमें लगता था एयर कूल्ड है तो शायद आवाज ज्यादा करेगा। आपको 485 में आवाज कम मिलेगी एज कम्पेयर टू 485 45 HP। बस यहीं तक मेरी बात थी। बहुत अच्छा लगा आप मेरे वीडियोस को देखें
और सब्सक्राइब करिएगा मेरे चैनल को, क्योंकि नया नया चैनल है, आपके सहयोग की बहुत आवश्यकता है, इससे हम इस चैनल को और ग्रो कर सकें। Like and subscribe.